नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीमिल अमीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, मैं हूँ हकीम नूरी। मेरी तरफ से तमाम दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। दुआ है अल्लाह रब्बुल आलमीन तमाम बीमारों को शफ़ाए कामिला अजला अता फरमाए। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, आज हम नुस्खा बताने जा रहे हैं दैमी नज़ला या केरा वगैरह के लिए। इस नुस्खा को बताने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, ये नुस्खा आज हम अपने उस्ताद मोहतरम उस्तादुल हुकमा हकीम मोहम्मद शरीफ नागी साहब मरहूम का नुस्खा आज हम बताने जा रहे हैं। नुस्खा हमारा नोट फरमा लें। अब रेशम 2 तोला, गौज़बान 2 तोला, कशनीज 3 तोला, बलाने 3 तोला, नारियल 3 तोला, मगज अखरोट 3 तोला, तिल 3 तोला, सुंड 2 तोला, दालचीनी 3 तोला, करीब फल 1 तोला, सौंफ 3 तोला, मगज बादाम 3 तोला। इन तमाम चीज़ों का सफूफ बना लें। आधा चम्मच सुबह, आधा चम्मच रात को खाना खाने के बाद नीम गर्म दूध के साथ इस्तेमाल करें। इसके चंद दिन के इस्तेमाल करने से इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला के फजलो करम से आप मुकम्मल तौर पर सेहतियाब हो जाएंगे। उम्मीद है कि ये वीडियो आपके लिए मुफीद साबित होगी और मेरी अगली वीडियो आने तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।